एक तोता रोज जंगल में मेहनत करके पेड़ से फल तोड़ता और उन्हें बेचकर अपने बूढ़े मालिक के लिए दाना लाता था। एक दिन उसे सोने का फल मिला, पर उसने खुद नहीं रखा, मालिक को दे दिया। मालिक बहुत खुश हुआ और बोला, तू तो सबसे ईमानदार तोता है। उसी पल आसमान से आवाज आई, ईमानदारी और मेहनत का इनाम कभी व्यर्थ नहीं जाता। और वो सोने का फल असली सोने में बदल गया। फिर अपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।